इधर देखिए, कैमरे में हाई करेंगे, कैमरे में देखो, हाई करेंगे सारे खड़े। गंगा मैया की। लो बाहर बैठो जल्दी अपनी। थोड़ा उधर की तरफ रहिए, पीछे वाले भी आने चाहिए। अरे ये ऊपर वाला हिस्सा पकड़ते हैं ना कि दूसरे का हाथ, ऐसे रहिए। ये एक चीज बताओ, ये वॉइस रिकॉर्डर है, आवाज भी आपकी रिकॉर्ड होगी इसमें। कर दिया। हाँ ओके स्टॉप, कैमरे में देख के हाई करते हैं, 3 टाइम बोलो गंगा। अब हल्ला कोई नहीं करेगा, चलाना सभी लोगों ने एक साथ है, ठीक है? चलाइए, गो फॉरवर्ड। सारे लोग वेट अंदर नहीं डालेंगे, चलाओ फास्ट। गए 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 गए, बच गए। ओके स्टॉप, कैमरे में देखो, से हाई करो। बोलो गंगा मैया की। गंगा मैया की। हर हर। ओके स्टॉप। वो इधर जाइए। थोड़ा भैया, हेलो, इधर आइए। मजा आ गया। सब एक दूसरे की हेल्प करते रहेंगे। आओ जल्दी आओ, सोना नहीं है भाई, तो सोने लग जाते हो। बैठिए सीट पे, बैठा लेके फटाफट बैठो सीट पे। चलाइए फॉरवर्ड। ओके स्टॉप, लेफ्ट वाले फॉरवर्ड करो, ओनली लेफ्ट। ओके स्टॉप, जाओ कूद जाओ फिर से, स्टॉप।
थोड़े खींच दे सबको आप। कोई नहीं, पड़े रहने, इन दो को पड़े रहने, बाकी सब लोग सांस नहीं आ रही। मैंने पहले मेरा तो मैंने पंडोरा पड़ गया। वो क्या उसको देखो पड़ा है। ओए भाई उठ जा, अरे उठाओ यार, पकड़े ना। हाँ खींच दो वरना पत्थर में लग जाएंगे। छोटे खींच दो सबको भैया, ताड़े से ना पुश कर देना। पुश करो बोट को पुश करो मैडम। देखो कहाँ पहुँच गए। इशारा आओ वरना बोट के अंदर घुस जाओगे। हाँ और इस साइड चलो। जा आपको मैडम लंबी बेल्ट दे रखी, पीछे जाइए। क्यों वेट करो। अरे पैर पीछे का मारो, ऐसे ऐसे लग जाओ, कोई दिक्कत नहीं। पैर बस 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 ऐसे करे ना, बस जाओ, बेल्ट दे रखा भैया, इधर बेल्ट है, पीछे जाओ, दूर जाओ, बेल्ट पकड़ के। क्या ना कुछ जाए। हाँ जाओ, सारे चले जाओ ना। ये लो मैडम, दूर जा रहे थे, गए नहीं। जाओ, हाँ जाओ। पीछे जाओ, पीछे जाओ, पीछे जाओ, पुश करो बोट को। यस, और पीछे। हाँ भैया, यस बिल्कुल। सब आ रहा है, पूरा पुल आता है। ये वाइड एंगल है सर, ये लो। छोड़ दिया बस। आओ स्विमिंग करके इधर, स्विमिंग करके आओ मैडम। आओ, करो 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 भैया। उनको पकड़ लेना, बेल्ट पकड़ के। हाथ पकड़ लो, हाथ पकड़ लो। लोग भी इस साइड आ जाइए, इसको पासिंग करते हुए। हाँ आ जाइए। नहीं नहीं, येलो वाली रोप को पकड़ते हुए पासिंग करते हुए आ जाइए। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, इस साइड आओ, इस साइड आओ सारे। भैया रस्सी छोड़ो। हेलो, जो भी का रस्सी छोड़ो। आप दोनों इस साइड जाओ, आप दोनों उनका हाथ पकड़ो। सबसे लास्ट वाले भाई का। सीधे दूर कूदो। हाँ जाओ, दूर कूदना, ठीक है भैया। हाँ जाओ, हाँ जाओ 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 जाओ। 1 2 3 गो, जाओ जाओ विदाउट रोप। चलो 1 2 3 जाओ।
सकती हैं, ठीक है। आ जाओ, हाथ पकड़ा दो उनका। पैनिक नहीं होना कोई भी। और खींचूं?